इसको ना कॉक देखना है, इसको कॉक बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, तो इसे कॉक देखना है। अभी ये सो रहा था तो हमने अभी शूट कर लिया है रील्स का, तो अभी ये इसको मतलब कॉक दिखने के लिए बाहर जाना है, कॉक के लिए वेट कर रहा है। हैंडशेक दे दो राजू, बहुत अच्छा है राजा। हाई फाई कर दो, हाई फाई कर दो। गुड बॉय, गुड बॉय। पता है गाइस, राजा का एक वीडियो में 13K वीडियो व्यूज़ आया है। राजा ने बहुत मेहनत किया है। गुड बॉय राजू, वेरी गुड।